Hi everyone, so today is our 8th mock test paper day and aaj hum discuss karne wale hain higher education which is very important for your UGC NTA NET exam. Yahan se question current affairs se bahut aate hain jo ki humne hamari last video mein aapko bataya tha. So today we gonna discuss higher education ke 5 questions with proper explanations and again I'm telling you do not forget to join our telegram group and whatsapp group for further mock test papers jinka link aapko hamare description box mein mil jayega. So let's start the video. Chaliye dekhte hain 5 questions for higher education. So the first question is which among the following universities has received the first position in NIRF rankings for 2019. अब देखिए यहाँ बात की गई है यूनिवर्सिटीज की रैंकिंग की जो कि इस साल आई है 2019 की और कहाँ आई है NIRF की रैंकिंग है. तो ये ध्यान रखना है यू हैव टू स्टडी द करंट अफेयर्स ऑल्सो विच आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर यूजीसी एनटीए नेट एग्जाम. सो जो रैंकिंग्स आती हैं यूनिवर्सिटीज की कॉलेजेस की हर साल आती हैं एंड उनसे क्वेश्चंस यूजीसी एनटीए नेट में ऑलमोस्ट हर साल आ रहे हैं. सो यू हैव टू स्टडी दीज थिंग्स. तो हमने यहाँ पर क्वेश्चन बनाए हैं फ्रॉम 2019 रैंकिंग्स जिनके आने के चांसेस नेट में बहुत ज़्यादा हैं इस बार. सो चलिए देखते हैं कौन सी यूनिवर्सिटी की फर्स्ट पोजिशन आई है इन दी MHRD and NRF ranking. So the options are the Indian Institute of Science is the first option. Secondly, Banaras Hindu University. Third is Jawaharlal Nehru University. And the fourth one is the IIT Delhi. तो अगर हम चारों options देखें तो इनमें से इस बार first position जिस university को मिली है that is the Indian Institute of Science. Indian Institute of Science को इस बार first position मिली है in the rankings of NIRF MHRD 2019. So the first rank goes to Indian Institute of Science and second rank जिसकी आई थी आपको for information I'm telling you that was JNU and the third one is Banaras Hindu University. So ये question बहुत ध्यान में रखना है because इसके आने के chances बहुत ज़्यादा हैं इस बार because ranking से question हर साल आ रहा है and ये जो rankings आई हैं they are very recent ones. So इनसे question most probably आ सकता है. So the next question is which among the following colleges has received the first position in NIRF MHRD college rankings in 2019. अब यहाँ पूछा गया है कि कौन सा कॉलेज है. तो फर्स्ट क्वेश्चन वाज ऑन यूनिवर्सिटी सेकंड क्वेश्चन नाउ इज ऑन कॉलेजेस. तो पहले हमने क्वेश्चन में क्या देखा कौन सी यूनिवर्सिटी की रैंक हाईएस्ट आई है. सेकंड क्वेश्चन है कौन से कॉलेज की रैंकिंग हाईएस्ट आई है. सो यहाँ एक चीज का ध्यान जरूर रखना है दैट आपको ये मिक्स नहीं करना है कॉलेज की रैंकिंग्स को एंड यूनिवर्सिटी की रैंकिंग को. जब पूछा जाएगा यूनिवर्सिटी की रैंकिंग तो याद रखना है द इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस की रैंकिंग टॉप में थी और जब कॉलेज की रैंकिंग पूछा जाएगा ये याद रखना है कि कौन से कॉलेज की रैंकिंग के बारे में बात हो रही है. यू शुड नॉट हैव टू मिक्स दीज थिंग्स. नाउ द कॉलेज रैंकिंग फॉर 2019 इफ वी सी Fourth options are here Saint Stephen's College, Miranda House College, Presidency College and Lady Shri Ram College. तो अगर हम ये चारों colleges देखें last year भी Miranda House की ranking first में थी and this time also Miranda House College is on the first rank. So यहाँ पर अगर question आता है colleges की ranking में 2019 की तो हमेशा क्या answer होगा Miranda House. यहाँ पर confusion बिल्कुल नहीं लाना है university and colleges की ranking में. अगर college का पूछा जाएगा that will be Miranda House. अगर पूछा जाता है university ranking you have to answer the Indian Institute of Science. So this was the second question. Now the third question is the South Asian University is situated in the city of. यहाँ पूछा गया है South Asian University के बारे में जिसमें अगर देखा जाए सारे South Asia के students they come together and they study there. So South Asian University जो है यहाँ पूछा गया है वो कहाँ है in which city it is situated. Now the options are first is Dhaka, second is New Delhi, third one is Kathmandu, fourth is Beijing. तो पहले तो यहाँ देखना है कि क्या ये सारी सिटीज जो हैं वो साउथ एशिया की हैं. नो दे आर नॉट. वाई बिकॉज बीजिंग जो है वो चाइना में है एंड चाइना इज नॉट अ पार्ट ऑफ साउथ एशिया. चाइना इज पार्ट ऑफ द एशिया. चाइना एशिया का पार्ट है चाइना साउथ एशिया का पार्ट नहीं है. तो पहले तो हमारा फोर्थ ऑप्शन यही गलत हो जाता है. सो नाउ वी हैव टू मार्क फ्रॉम दीज थ्री ऑप्शंस. तो इनमें से जो सही ऑप्शन है दैट इज न्यू दिल्ली. साउथ एशियन यूनिवर्सिटी जो है वो न्यू दिल्ली में है चाणक्यपुरी में. तो आपका आंसर क्या होगा
New Delhi. Now the fourth option is from education. So education as a subject of legislation figures in the, यहाँ पूछा गया है कि education जो है वो कौन सी list में आता है. Like education यहाँ पर पूछा गया है as a subject of legislation figures इनमें से कौन सी list में आता है. So we have given union list, state list, concurrent list and residuary list. So ये चारों list हमें पूछी गई हैं, इनमें से पूछा गया है कि education किस में आता है. First of all let me tell you one thing, list का पता होना, कैसे divide करना है, कौन सी list में कौन सा subject आता है, you have to study this thing very carefully. It is one of the most frequent question on UGC NTA NET exam. So यहाँ जो करेक्ट आंसर है दैट इज दी कंकरेंट लिस्ट, दैट इज जो कि बोथ सेंटर एंड स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आती है. यहाँ पर पावर्स बनाने का जो राइट है, जो अधिकार है, वो गवर्नमेंट का भी, वो सेंट्रल गवर्नमेंट का भी है एंड स्टेट गवर्नमेंट का भी है, एंड उसी का पार्ट है एजुकेशन. नाउ द फिफ्थ क्वेश्चन, तो फिफ्थ क्वेश्चन पूछा गया है वैल्यू एजुकेशन का, कि वैल्यू एजुकेशन जो है वो स्टूडेंट्स के अंदर क्या चीज़ें पैदा करती है. द एम ऑफ वैल्यू एजुकेशन टू इनक्लेट इन स्टूडेंट्स इज, स्टूडेंट्स के अंदर क्या चीज़ें लाने की कोशिश करती है वैल्यू एजुकेशन, वैल्यू एजुकेशन का एम क्या है, मेन मकसद क्या है. तो यहाँ अगर आंसर्स देखें हम, ऑप्शन सोशल वैल्यूज, मॉरल वैल्यूज, पॉलिटिकल वैल्यूज एंड इकोनॉमिक वैल्यूज. सो यहाँ हमें चार वैल्यूज दी हैं, सोशल वैल्यूज, मॉरल वैल्यूज, इकोनॉमिक वैल्यूज एंड पॉलिटिकल वैल्यूज. सो फर्स्ट ऑफ ऑल ये दो आंसर्स तो गलत हो जाते हैं, बिकॉज ऑब्वियसली पॉलिटिकल वैल्यूज एंड इकोनॉमिक वैल्यूज दे आर टोटली कंट्रास्ट ऑफ वैल्यू एजुकेशन, बिकॉज पॉलिटिकल वैल्यूज एंड इकोनॉमिक वैल्यूज स्पेसिफिकली ये टारगेट हो ही नहीं सकते फॉर वैल्यू एजुकेशन का. दिस इज समथिंग वेरी कॉमन. सो यहाँ बचे दो ऑप्शन, सोशल वैल्यूज एंड मॉरल वैल्यूज. इफ यू सी, वैल्यू से मॉरल्स काफ़ी कनेक्ट करता है. सो दिस क्वेश्चन इज़ वेरी बेसिक, बहुत ही कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है. जहाँ वैल्यूज की बात हो रही है तो मॉरल्स की बात भी ज़रूर होगी. तो यहाँ पर अगर देखा जाए सही आंसर है मॉरल वैल्यूज. द एम ऑफ वैल्यू एजुकेशन की जो एम है स्टूडेंट्स के अंदर वो क्या डालना चाहते हैं, दैट इज दी वैल्यूज, मॉरल वैल्यूज. So this was the last question. So these were the five questions from higher education that we have solved today, and we will be solving the questions from polity and from logical reasoning in our another mock test paper. And to know about the courses, to know about the exams, you can always see the link जो कि आपकी screen में right side में है. And do not forget to join our Telegram and WhatsApp groups. Thank you for watching the video. Subscribe to our channel and press the bell icon. Thank you.